रिपोर्ट 6-10 महीने तक लगी नहीं रहती है। रिपोर्ट लगवाने का हम प्रयास करेंगे कि समय से रिपोर्ट लगे। यहाँ पर चाहे वो एसडीएम महोदय हो, तहसीलदार महोदय हो, चाहे नायब तहसीलदार कोई भी हो, आदेश में फाइल को रख लेंगे। 10-10 महीने रखेंगे कि आदेश होगा आप लोग, लेकिन आदेश नहीं होता है। इसलिए किसके अभी हाल पिछले रिव्यू में 75 फाइल रखे थे एसडीएम महोदय आदेश में सुरक्षित करके, लेकिन आदेश नहीं किया गया था। लोग परेशान थे, वादकारी से लेकर अधिवक्ता तक सभी परेशान थे कि आखिरकार आदेश हो क्यों नहीं रहा है। लेकिन परेशानी लोग अपने अंदर दबाए रहेंगे, कभी कोई ये नहीं बताएगा कि ये परेशानियां हैं। लेकिन जब वो परेशानी मेरे पास आई, मैंने उस